नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे इस क्रेटिव फारम ब्लोग चैनल पर आपका स्वागत है सरसू की आधुनिक खेती में उच्छ पैदावार प्राप्त करने के लिए वज्यानिक तकनीकों और किर्ष प्रथाओं का पालन करना महत्यपूर है मतलब है कि एक हेक्टियर या आनिछेत्र में पौधों के संख्या अधिक होनी चाहिए ताकि अधिक्तम उत्पादन हो सके निम्नलिकित तरीके सरसू की उन्नत खेती के लिए पहले चरड हैं बीच की गुडवत्ता उन्नत और उच गुडवत्ता वाले बीच का चयन करें सरसू के लिए प्रमाडित और इस्थानिय परिस्थितियों में अनकूल किसमे चुनना जरूरी है प्रतियकड बीच की मात्रा का सही उपयोग करना चाहिए ताकि पोधों की संख्या अधिक हो सके नब्य हजार पोधे प्रत हेक्टियर एक उचा अकड़ा हो सकता है इसलिए बीजदर और पोधों की दोरी और खेत की तयारी का ध्यान रखें फसल चक्र और भूमी की तयारी फसल चक्र का पालन करें ताकि मिटी की उर्वरता बनी रहे शर्षो को चने, मक्का या अन दलहनी फसलों के साथ फसल चक्र में सामिल करें भूमी की अच्छी जुताई करें और मिटी की उर्वरता बढ़ाने के लिए जैविक खाद का उप्योग करें उर्वरक और पोशक तत्तो मिटी परिछड के आधार पर उर्वरको का उप्योग करें नाइट्रोजन, फासफोरस और पोटास की उच्चित मात्रा का प्रयोग पोधो की बेहतर ब्रद्ध और पैदावार के लिए आवस्यक है जैविक उर्वरको का उप्योग मिटी की गुडवत्ता को बनाए रखने में सहायक होता है सिचाई प्रबंधन सरसो के पोधो के लिए अत्धिक सिचाई की अवस्यक्ता नहीं होती है बुवाई के तुरंत बाद और फोल आने के समय सिचाई करें ड्रिप एरिगेशन इस प्रिकलर सिच्टम का उप्योग जल की बचत और पोधो की अच्छी व्रधि के लिए किया जा सकता है कीट और रोक प्रबंधन कीट नासक और फ्रफूंद नासक का सही समय पर उप्योग करना चाहिए जैविक कीट नासक या सम्मिवित कीट प्रबंधन तकनीकों का उप्योग करें ताकि रासानिक प्रभाव कम हो समय समय पर फसल का निरीच्छड करें और प्रारंभिक अवस्था में ही कीटों और बिमारियों को नियंत्रित करें काटाई और उपज फसल को पकनी के बाद समय पर काटें ताकि पैदावार में कोई कमी ना आए आधुनिक मसीनों का उप्योग फसल कटाई और पस्चात फसल प्रबंधन में किया जा सकता है सरसु की आधुनिक खेती में तकनीकों का सही जैसे की उन्नत बीज उचित पोसंड और सिचाई साथ ही कीट नियंतरड एक एकड हेक्टियर में पोधो की संख्या को बढ़ा कर उच्च पैदावार देने में सहायक होता है चैनल पर पहली बार विजिट कियें तो चैनल को सस्क्राइब करें मिलते हैं निस्ट वीडियो में तब तक के लिए जय जवान जय किसान